Now, reconciliation. Reconciliation simply means what? Settling, resolving, adjustment, balancing, agreement between two data. So reconciliation simply means what? We have to make an adjustment. We have to balance it. We have to make an agreement between two data. And here two data are cost books and financial books. What beta? Cost books, that is costing account, and through financial books, that is financial accounts. So that is why this chapter is what? Reconciliation of cost accounts and financial accounts. Reconciliation of what? Cost and financial accounts. We have to reconcile the balance between these two, because cost books may show different profit and financial book may show different profit, because some of the items of financial books will not be recorded in cost books, right? And some of the items of cost books will not be recorded in financial books. That is why there may be a difference. There may be a difference between these two books. Costing books ka profit kuch aur dikhayega, financial book ka kuch aur dikhayega. So we have to reconcile this. We have to make a balance between this. Reconciliation, agreement between this. Through reconciliation. Through what? Reconciliation. That is why this chapter is what? Reconciliation of cost and financial accounts. What? Reconciliation of what beta? Cost and financial accounts. So simply, you all have to remember it, that reconciliation simply means what? Settling, resolving, adjustment, balancing, and agreement between two data, right? Now see, reconciliation of cost and financial accounts, what is given here? And it's just like what? Bank reconciliation statement, which you have studied, right? In what? 11th class. So bank reconciliation statement, where cash book and passbook show difference balance. So we have to reconcile that. Like same. It is also like same, right? So there cash book, passbook, here cost book and financial books. That's it. So see beta, reconciliation of cost and financial accounts. What is given here? Some item of income and expenses. What? Some item of income and expenses appearing in financial accounts only. Beta, some items of income and expenses appearing in financial accounts only, like income such as dividend received, interest received, right? Dividend received, interest received, कहाँ दिखाते हो? Financial accounts में? Costing में तो आता नहीं है. Costing में आप क्या करते थे बेटा? Ignore करते थे. पता है ना? Costing, cost books में आप cost sheet बनाते time पे interest received, dividend received ये consider नहीं करते, right? And expenses such as interest paid, dividend paid, loss on sale of fixed asset. These all items are not to be shown in costing books. ये सब cost sheet में आप नहीं दिखाते थे बेटा, right है कि नहीं? तो profit में तो difference होगा ही. जब ये costing में नहीं दिखाएगा, तो profit तो differ करेगा ही. Cost book का profit कुछ और बताएगा, financial book का some other profit बताएगा, some different profit बताएगा. So these are what? These items we have to reconcile it. Reconcile it means resolve it, adjustment करना है, balancing, agreement देखना है, क्या है, reconcile करना है, solve करना है, right है, settle करना है. So अभी तो इधर हो गया कि some item of income and expenses appearing in financial accounts only, but some items of income and expenses appearing in cost accounts only. What? Some items of income and expenses appearing in cost accounts. Which account? Cost account only. अब देखो, सब लोग याद रखना. Notional word. This word is very important. Which word? Notional. Always remember this. If there is a notional word, notional means वो costing से related data है. That is what? Notional का जो भी funda रहेगा वो costing से related. Notional means what? Assuming. Assuming. We are estimating that, assuming cost, right? Actually, assuming cost, yeah, assuming income. So that is what notional. That is some item of income and expenses appearing in cost account only. Like what? Income such as what? Notional interest. Notional interest charged to owner for drawings. Notional rent charged to owner for personal use of business premises. Now see, notional means what? Assuming. What, beta? It's assuming. मतलब notional में आपका कोई actual cost नहीं हो रहा है, actually में पैसा नहीं जा रहा है, but आप assume कर रहे हो कि हाँ जा सकता है. You are assuming. अगर ये नहीं होता तो ऐसा होता, लेकिन
एक्चुअल में आपका खर्चा नहीं हो रहा है, राइट। जैसे लाइफ का एक सिंपल एग्जांपल बताता हूँ, लाइफ का, डेली लाइफ का सिंपल। अभी देखो, अभी सिंपल सा एग्जांपल है, घर पे खाना सब लोग खाते हो तो नॉर्मल सी बात है। अभी कभी अगर समझो खाना बराबर नहीं बना तो आप माँ को क्या बोलोगे, मम्मी को क्या बोलोगे, मम्मी आज खाना बराबर बना नहीं है, मैं खाऊंगा नहीं, ठीक है। आप खाते नहीं, उसको वेस्ट कर देते हो, वैसे वो वेस्ट हो जाता है। तो आपने उसको वेस्ट कर दिया, आपने उस खाने को वेस्ट कर दिया, आपका पैसा नहीं लगा था उसमें, बराबर है। जिसका पैसा लगा है फादर या मदर का वो जानते हैं, राइट। आपका पैसा नहीं लगा है, राइट। सो लेकिन आपको ये पता है, आपको मालूम है कि उसमें जो मैंने वेस्ट किया उसमें कॉस्ट तो लगा है, उसमें कॉस्ट लगा है, दैट इज व्हाट नोशनल। मालूम है आपको कि उसमें कॉस्ट लगा है, लेकिन मेरा नहीं गया, लेकिन मेरा पैसा गया है क्या, मेरी तरफ से गया है, मेरा गया है क्या, नहीं, बट कॉस्ट लगा है उसमें जो मैंने वेस्ट किया। सिंपल एग्जांपल, नोशनल मींस व्हाट, अज्यूमिंग। तो बिजनेस में ऐसा क्या होगा, देखो, जिसे इनकम सच एज नोशनल इंटरेस्ट चार्ज टू ओनर फॉर ड्रॉइंग्स। अभी ओनर है, ओनर बिजनेस में से कुछ भी निकाल रहा है पर्सनल यूज के लिए, जो फाइनेंशियल में आपने देखा है, फाइनेंशियल में आप रिकॉर्ड करते थे प्रॉपरली एंट्री, ठीक है। बट कॉस्टिंग में ये सब क्या है, अज्यूमिंग कॉस्ट, अज्यूमिंग, राइट है। तो अभी ड्रॉइंग्स किया उसने पर्सनल यूज के लिए, राइट है, तो वो बिजनेस को इंटरेस्ट देगा, एज्यूम करो वो बिजनेस को इंटरेस्ट देगा, तो बिजनेस को इनकम होगा, दैट इज व्हाई इट इज नोन एज व्हाट, नोशनल इनकम। क्या बेटा, नोशनल इनकम। बट वो ओनर है, ओनर है, अब वो जा रहा है नहीं जा रहा है वो अलग चीज है, वो दे रहा है कि नहीं दे रहा है अलग चीज है, लेकिन इनकम तो होना है ना बिजनेस को, अगर उसने ड्रॉइंग किया है तो उसको देना है, इंटरेस्ट देना है। सो नोशनल इंटरेस्ट चार्ज टू ओनर फॉर ड्रॉइंग्स, नोशनल रेंट चार्ज टू ओनर फॉर पर्सनल यूज ऑफ बिजनेस प्रीमाइसेस। अभी बिजनेस प्रीमाइसेस ओनर अपने पर्सनल यूज के लिए यूज कर रहा है, तो ओनर क्या देना चाहिए, रेंट देना चाहिए कि नहीं। अब अलग बात है वो ओनर है तो नहीं दे रहा है, एक्चुअल में कॉस्ट नहीं जा रहा है उसका, बट वो नोशनल तो है, एज्यूमिंग तो है, एज्यूमिंग कॉस्ट तो है ना बेटा। सो दीज एज्यूमिंग कॉस्ट इज, या दीज एज्यूमिंग इनकम इज कंसिडर्ड इन व्हाट, व्हाट, कॉस्टिंग ओनली। तो इधर हम लोग किसकी बात कर रहे हैं, कॉस्ट की इनकम, नोशनल इनकम। तो ये बिजनेस के लिए नोशनल इनकम। अब नोशनल कॉस्ट क्या होगा, नोशनल कॉस्ट एक्सपेंसेस सच एज नोशनल इंटरेस्ट ऑन ओनर्स कैपिटल। कैपिटल ओनर का कैपिटल है, कैपिटल पे इंटरेस्ट मिलेगा, अब वो अलग बात है वो ले रहा है कि नहीं ले रहा है, बट बिजनेस का कॉस्ट तो है, बिजनेस मस्ट हैव टू गिव नोशनल इंटरेस्ट ऑन कैपिटल, दैट इज व्हाट नोशनल इंटरेस्ट ऑन ओनर कैपिटल इज व्हाट, नोशनल इंटरेस्ट ऑन ओनर कैपिटल इज व्हाट बिजनेस कॉस्ट। Notional remuneration, what notional remuneration to owner for his or her labor or and management. अब वो owner मेहनत कर रहा है, labor कर रहा है, management कर रहा है, services दे रहा है, तो owner को मिलना चाहिए remuneration, ठीक है। profit तो लेगा वो अलग बात है, remuneration भी मिलना चाहिए, right? अब वो नहीं ले रहा है, that is different thing, but cost है, owner को पता है कि अगर कोई दूसरा होता तो लगता, वो ये सब काम करता तो उसको देना पड़ता है कि नहीं। तो दैट इज व्हाट नोशनल, मतलब उधर एक्चुअल पैसा नहीं जा रहा है, एक्चुअल पैसा नहीं जा रहा है, लेकिन वो नोशनल है, यस, ये कॉस्ट होता, बराबर है कि नहीं। दैट इज व्हाट नोशनल, दैट इज नोन एज व्हाट, नोशनल। सो नोशनल रेम्यूनरेशन टू ओनर फॉर हिज और हर लेबर एंड मैनेजमेंट। मैं ओनर हूं, मैं मेहनत कर रहा हूं, तो रेम्यूनरेशन ठीक है, अब मेरा ही बिजनेस है तो मैं नहीं ले रहा हूं रेम्यूनरेशन, तो प्रॉफिट पे फोकस करूंगा, ठीक है, रेम्यूनरेशन नहीं ले रहा हूं मैं, बट मुझे पता है कि यस कॉस्ट तो है, बिजनेस को बिजनेस की बुक एंट्री में दिखाना पड़ेगा कि अगर ये काम मैं नहीं करता तो मैं किसी को रखता, तो मुझे कॉस्ट देना पड़ता। सो दिस इज व्हाट एज्यूमिंग कॉस्ट, क्या बोलते हैं इसको बेटा, एज्यूमिंग कॉस्ट। दैट इज व्हाई इन कॉस्टिंग दिस नोशनल वर्ड इज वेरी इंपॉर्टेंट, नोशनल वर्ड इज वेरी इंपॉर्टेंट। फिर क्या दिया, देखो, नोशनल रेंट टू ओनर फॉर हिज और हर प्रीमाइसेस फॉर बिजनेस, राइट है। अब मेरा खुद का प्रीमाइसेस है मेरा, राइट है, अब मैं उसको क्या कर रहा हूं, अपने बिजनेस को दे रहा हूं, तो बिजनेस मुझे रेंट देना चाहिए कि नहीं, बराबर है कि नहीं, बिजनेस रेंट देना चाहिए कि नहीं। अब मैं खुद ही ओनर हूं, मैं नहीं ले रहा हूं, अलग बात है, राइट है, बट देना चाहिए कि नहीं, तो वो बिजनेस का नोशनल कॉस्ट है, दैट इज व्हाट नोशनल वर्ड, व्हाट, नोशनल कॉस्ट। सो दीज नोशनल, कभी भी याद रखो, किसी भी सम में नोशनल लिखा, नोशनल मींस व्हाट, एज्यूमिंग means उसमें आपका एक्चुअल कोई कॉस्ट नहीं जा रहा है, एक्चुअल कॉस्ट इज नॉट देयर, एक्चुअल में पैसा नहीं जा रहा है, बट
एज्यूम करो वो होना है, वो कॉस्ट होना है, एक्चुअल में नहीं जा रहा है बट वो कॉस्ट है आपका, वो कॉस्ट है, एक्चुअल में जा रहा है क्या नहीं, बराबर है। सो दैट इज व्हाट नोशनल, क्या बोलते हैं उसको, नोशनल एज्यूमिंग एस्टिमेटेड, व्हाट एज्यूमिंग एस्टिमेटेड, वो अपनी तरफ से नहीं जा रहा है बट वो कॉस्ट है, सो दिस वी हैव टू कंसिडर इट। सो ये सब कॉस्ट अकाउंटिंग में कंसिडर होता है, बराबर है। अभी सिंपल एग्जाम्पल एक बता रहा हूं मैं, देखो एक बंदा है मिस्टर एक्स, मिस्टर एक्स ने पूरा कॉस्ट ऑफ प्रोडक्शन जो भी है टोटल कॉस्ट प्रोडक्ट बनाया उसका क्या था, मिस्टर एक्स का खुद का सब कुछ है, प्रीमाइसेस विमाइसेस सब कुछ खुद का है, हिज ओन, ठीक है। तो उसने कॉस्ट पूरा सब कुछ प्रोडक्ट बनाने का, उसका कॉस्ट समझो एक प्रोडक्ट का एक यूनिट का उसको कॉस्ट जा रहा है कितना, 50 रुपीज, क्या हो रहा है 50 रुपीज का कॉस्ट जा रहा है, सब कुछ उसका है, फैक्ट्री उसका ही है, सब ओन है, ओनर का ही है सब कुछ, तो 50 रुपीज एक प्रोडक्ट का कॉस्ट जा रहा है, बराबर है। उधर ही एक बंदा मिस्टर वाई है, मिस्टर वाई, देखो कॉस्टिंग में मेन क्या होता है, ये सब नोशनल इंप्यूटेड ये सब कॉस्ट क्यों जरूरी है। और एक दूसरा बंदा है मिस्टर वाई, वो बंदा उसका कोई प्रीमाइसेस नहीं है, सब उसने रेंट पे लिया, रेंट पे, किस पे, रेंट पे, रेंट पे लेके भी सब कुछ उसने कॉस्ट अपना दिखा के उसका भी प्रोडक्ट का कॉस्ट जा रहा है 50 रुपीज, उसको भी प्रोडक्ट का कॉस्ट जा रहा है 50 रुपीज। तो कौन एफिशिएंट है इसमें, नॉर्मली देखा जाए वो बंदा मिस्टर वाई भाड़े पे लेके सब कुछ भाड़े पे लेके रेंट पे लेके, तो रेंट पे लेके वो अपने प्रोडक्ट के कॉस्ट को 50 रुपीज तक लेके आ रहा है, और इसका खुद का होने के बाद, सब कुछ खुद का होने के बाद उसका प्रोडक्ट का कॉस्ट 50 आ रहा है। तो मोस्ट एफिशिएंट कौन हो गया उधर, वो बंदा मिस्टर वाई, तो उसने रेंट पे लिया, रेंट का सब कॉस्ट दिखाया, वो सब करने के बाद उसको प्रोडक्ट का कॉस्ट 50 आ रहा है। तो ये सब कॉस्टिंग में बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, ये सब फ्यूचर में आगे पढ़ना है, अभी इतना उसके बारे में डिस्कशन नहीं करना है, एनालिसिस सब फ्यूचर में करेगा हम लोग, ठीक है। तो बता रहा हूं कि देखो वो रेंट पे लेके उसका प्रोडक्ट का कॉस्ट उसने 50 तक मेंटेन रखा, और इसका खुद का ओके जो कि इतना रेंट बचा उसका फैक्ट्री का, तो फिर भी इसका कॉस्ट 50 है, मतलब वो कॉस्ट एफिशिएंसी नहीं कर पा रहा है, बट मिस्टर वाई ने अपनी कॉस्ट एफिशिएंसी की, रेंट वेंट देके जो भी है सब भाड़े का करके सब मेंटेन किया, राइट है कि नहीं। सो दिस इज व्हाट, ये आपका क्या है कॉस्टिंग में सबसे इंपॉर्टेंट है, याद रखो नोशनल कॉस्ट, वो तो अलग एग्जाम्पल था, वो एनालिसिस के लिए काम आएगा इन फ्यूचर का, बता रहा हूँ कॉस्टिंग का पर्पस देखो, सब एज्यूमिंग कॉस्ट अपने को कैसे बुक में रिकॉर्ड करना पड़ता है, राइट है। वो ओनर है तो ओनर को भी सोचना पड़ेगा कि भाई हाँ अगर ये ओन नहीं होता मेरा तो मुझे रेंट देना पड़ता कि नहीं, क्या देना पड़ता, रेंट। तो वो सब एज्यूम करना पड़ता है, कंसिडर करना पड़ता है, राइट है, कंपिटिशन में टिके रहने के लिए, सर्वाइव करने के लिए। सो याद रखो बेटा मेन पर्पस, सबसे मेन पर्पस क्या है, नोशनल वर्ड का मीनिंग, अगर ये नोशनल वर्ड आ गया, नोशनल मीन्स एज्यूमिंग कॉस्ट, मतलब आपके पास से एक्चुअली कुछ नहीं जा रहा है, एक्चुअल आपके पास से नहीं जा रहा है, बट आपको पता है इसका अगर होता, अगर ये कॉस्ट, अगर इसमें एक्सपेंडिचर होता तो इसका कॉस्ट होता, अगर ये होता तो कॉस्ट होता आपका, बराबर है। एक्चुअल में कोई कॉस्ट नहीं जा रहा है, राइट है कि नहीं, एक्चुअल में कॉस्ट जा रहा है क्या, नहीं। हाँ अगर आपका प्रीमाइसेस नहीं होता, किसी दूसरे का प्रीमाइसेस आप लेते तो कॉस्ट जाता, तो रेंट भरना पड़ता, उधर कॉस्ट जाता, बट ओनर का प्रीमाइसेस है, ओनर का प्रीमाइसेस है, इसलिए एक्चुअल कॉस्ट वो निकल नहीं रहा, बट कॉस्ट है, दैट इज नोशनल है, मालूम पड़ा कि नहीं। तो ये सब क्या होता है, दिस इज व्हाट नोशनल वर्ड, व्हाट बेटा, दिस इज व्हाट नोशनल, हमेशा याद रखना। तो ये पर्पस सबसे मेन है समझाने का, नोशनल का फंडा, क्या बेटा, नोशनल का फंडा मीन्स एज्यूमिंग, एज्यूमिंग याद रखना। सो याद रखना सब लोग, एक बार फिर से एक बार रीड कर दे रहा हूं मैं इसको, सम आइटम्स ऑफ इनकम एंड एक्सपेंसेस अपीयरिंग इन कॉस्ट अकाउंट ओनली लाइक व्हाट बेटा, इनकम सच एज नोशनल इंटरेस्ट चार्ज टू ओनर फॉर ड्रॉइंग्स, नोशनल रेंट चार्ज टू ओनर फॉर पर्सनल यूज ऑफ बिजनेस प्रीमाइसेस एटसेट्रा, एंड एक्सपेंसेस, एक्सपेंसेस सच एज नोशनल इंटरेस्ट ऑन ओनर्स कैपिटल, नोशनल रेम्यूनरेशन टू ओनर फॉर हिज और हर लेबर और मैनेजमेंट, एंड नोशनल रेंट टू ओनर, व्हाट, नोशनल रेंट टू ओनर फॉर हिज और हर प्रीमाइसेस फॉर बिजनेस यूज, राइट। सो दिस इज व्हाट नोशनल, फाइनली समरी मीनिंग याद रखो, नोशनल में एक्चुअल कॉस्ट आपका जाता नहीं है, बट उसका कॉस्ट नहीं जा रहा है वो अलग बात है, लेकिन कॉस्ट तो है ना, सो वो कंसिडरेशन में लेना, दैट इज व्हाट नोशनल, राइट है कि नहीं। तो बुक एंट्री करते टाइम पे दैट वी हैव टू कंसिडर इट,
सो ये हो गया आपका रिकंसिलेशन मीन्स कुछ आइटम फाइनेंशियल अकाउंट में अपियर होते राइट right? और कुछ आइटम कॉस्ट अकाउंट में अपियर होते ओनली सम आइटम्स ऑफ इनकम एंड एक्सपेंसेस अपियरिंग इन फाइनेंशियल अकाउंट ओनली सम आइटम्स ऑफ इनकम एंड एक्सपेंसेस अपियरिंग इन कॉस्ट अकाउंट ओनली तो नॉर्मल सी बात है डिफरेंस आएगा ही ना अभी कुछ आइटम सिर्फ फाइनेंशियल अकाउंट में आते हैं कॉस्ट में नहीं आते कुछ कॉस्ट में आते हैं फाइनेंशियल में नहीं आते तो दोनों का मैचिंग कैसा करेगा बैलेंस कॉमन सी बात है सो देर आर सेवरल आइटम्स ऑफ इनकम एंड एक्सपेंसेस विच आर ट्रीटेड डिफरेंटली वट देर आर सेवरल आइटम्स ऑफ इनकम एंड एक्सपेंसेस विच आर ट्रीटेड वट बेटा डिफरेंटली इन द टू सेट्स ऑफ अकाउंट्स देखा ना विच आर ट्रीटेड डिफरेंटली कॉस्ट में वो डिफरेंट ट्रीटमेंट है फाइनेंस में डिफरेंट ट्रीटमेंट है विथ कॉस्ट एंड फाइनेंशियल अकाउंट दैट इज वाई विद दिस डिफरेंट ट्रीटमेंट पॉलिसी कॉस्टिंग और फाइनेंस का प्रॉफिट डिफरेंट हो गए सो द डिफरेंस इन द अमाउंट सो वट एवर डिफरेंस विल बी इन द अमाउंट हैज टू बी असर्टेन एंड एडजस्टेड सो वी हैव टू असर्टेन दैट डिफरेंसेस द डिफरेंस इन द अकाउंट जो भी अकाउंट है फाइनेंशियल अकाउंट एंड कॉस्ट अकाउंट उसमें जो भी डिफरेंस है अमाउंट में सो द डिफरेंस इन द अमाउंट हैज टू बी असर्टेन एंड एडजस्टेड इन ऑर्डर टू वॉट In order to reconcile the respective profits, reconcile respective profit as per two accounts. So the difference between these two accounts. So what, beta? The difference between these two accounts can be settled. Difference between these two accounts can be settled through what? Reconciliation, adjustment karo, settlement karo, balancing karo, agreement karo. Dono ke beech mein kya hai? So the difference between these two accounts can be settled through what? Reconciliation between the two accounts. That is cost and financial account. So cost and financial account ke beech mein reconciliation karke, we can settle the differences between these two accounts. So ye apna purpose. So finally summary mein kya ho gaya? Summary, simple summary dekho. Financial account, cost account. Kuch item financial books mein. जो फाइनेंशियल बुक के आइटम कॉस्ट बुक में रिकॉर्ड नहीं होते कॉस्ट बुक के कुछ आइटम फाइनेंशियल बुक में रिकॉर्ड नहीं होते तो दोनों के बुक का प्रॉफिट डिफरेंट शो होगा बस उसको रिकंसाइल करना उसको एडजस्ट करना सेटलमेंट करना क्या क्या फंडा है दैट इज व्हाट उसको रिकंसाइल करना एडजस्ट करना सेटलमेंट करना इज नथिंग बट अ रिकंसिलिएशन उसको बोलते हम लोग क्या बेटा रिकंसिलिएशन ऑफ कॉस्ट एंड फाइनेंशियल अकाउंट तो ये नॉर्मल बेसिक थियरी था बेटा आप सबसे मेन इधर से आपको देखना है जो कि प्रैक्टिकल के लिए बहुत यूज होगा आपको ठीक है रूल्स नाउ सिंपल रूल टू रिकंसाइल व्हाट बेटा सिंपल रूल टू रिकंसाइल मींस रिकंसिलेशन का सिंपल रूल क्या देखो इफ स्टार्टिंग पॉइंट इज फ्रॉम फाइनेंशियल बुक अगर समझो स्टार्टिंग अभी कॉस्टिंग कर रहे हो तो एंडिंग तो आपका कॉस्टिंग से ही होगा नॉर्मल सी बात है समझो अगर आपका स्टार्टिंग पॉइंट है फाइनेंशियल बुक तो एंडिंग क्या होगा कॉस्टिंग बुक तो स्टार्टिंग पॉइंट है आपका क्या बेटा फाइनेंशियल बुक मतलब फाइनेंशियल अकाउंट तो समझो ले लिया हमने फाइनेंशियल बुक से फाइनेंशियल प्रॉफिट ले लिया क्या ले लिया फाइनेंशियल प्रॉफिट स्टार्टिंग पॉइंट आपका फाइनेंशियल प्रॉफिट है तो फाइनेंशियल प्रॉफिट किधर से होगा फाइनेंशियल बुक से ही होगा ना बेटा तो व्हाट वी हैव टू सी सिंपल रूल इज व्हाट वी हैव टू सी सी द अदर बुक व्हाट सी द अदर बुक दैट इज कॉस्टिंग बुक कभी भी स्टार्टिंग पॉइंट अगर फाइनेंशियल बुक है तो दूसरी बुक कौन सी होगी कॉस्टिंग बुक अदर बुक विल बी व्हाट कॉस्टिंग बुक तो अब अदर बुक जो है ना बेटा आपका अदर बुक उसके हिसाब से आपको चलना है उसके फंडे के हिसाब से आपको चलना है अदर बुक के हिसाब से तो अदर बुक इज व्हाट योर कॉस्टिंग बुक तो अब देखो कॉस्टिंग बुक में अगर प्रॉफिट इंक्रीज हो रहा है तो प्लस करो और कॉस्टिंग बुक में अगर प्रॉफिट डिक्रीज हो रहा है तो माइनस करो एज कंपेयर टू फाइनेंशियल बुक्स नॉर्मल सी बात तो सिंपल सा फंडा है सिंपल सा थियरी है अगर स्टार्टिंग पॉइंट फाइनेंशियल बुक है तो अदर बुक कौन सा देखने का कॉस्टिंग अब पूरा कॉस्टिंग के हिसाब से गेम करने का पूरा कॉस्टिंग के हिसाब से फंडा पॉलिसी फॉलो करने का कि कॉस्टिंग में प्रॉफिट इंक्रीज हो रहा है क्या तो प्लस कॉस्टिंग में प्रॉफिट डिक्रीज हो रहा है तो माइनस बस सिंपल रूल बस ये याद रखना कैसा भी समरे रिकंसिलेशन का आप इजिली कर लो समझा कि नहीं मान पड़ा कोई भी कैसा भी समरे नहीं दो मालूम पड़ा कि नहीं तो ये सिंपल रूल याद रखेगा तो समझ गया अच्छा अभी समझो इधर इफ स्टार्टिंग पॉइंट अगर आपका समझो इधर फाइनेंशियल बुक की जगह पे क्या होता है कॉस्टिंग बुक तो अदर बुक कौन सा देखने का फाइनेंशियल बुक
फाइनेंशियल बुक में अगर प्रॉफिट हो रहा है, प्रॉफिट बढ़ेगा तो प्लस और प्रॉफिट कम होगा तो माइनस, सिंपल सा फंडा राइट है। कोई भी स्टार्टिंग पॉइंट हो, एंडिंग पॉइंट क्या होगा वो देखने का, उसके हिसाब से चलने का, उसमें जो होगा उसको फॉलो करने का, समझा। तो अपने लिए सिंपल फंडा याद रखने का, अगर फाइनेंशियल बुक स्टार्टिंग पॉइंट है, इफ फाइनेंशियल बुक इज द स्टार्टिंग पॉइंट, देन वी हैव टू सी अदर बुक। सो अदर बुक विल बी व्हाट, अदर बुक विल बी व्हाट, कॉस्टिंग, कॉस्टिंग बुक विल बी द अदर बुक। तो कॉस्टिंग में देखो क्या हो रहा है, प्रॉफिट हो रहा है तो प्लस करो, प्रॉफिट नहीं हो रहा है, प्रॉफिट कम हो रहा है, डिक्रीज हो रहा है तो माइनस कर दो, खत्म, सिंपल फंडा। एक एग्जांपल दूंगा अभी मैं, इससे रिलेटेड टेंशन मत लो, ठीक है। फिर देखो सम इंपॉर्टेंट वर्ड्स टू बी यूज्ड फ्रीक्वेंटली, कुछ इंपॉर्टेंट वर्ड्स है जो इसमें यूज होता है, जैसे फॉर ओवरहेड्स के लिए, ओवरहेड्स पता है कॉस्टिंग में, तो ओवरहेड्स को ओवर रिकवर्ड, ये सब यूज होगा, ये सब जब आप लिखोगे ना आंसर तो उसमें यूज होगा ओवरहेड्स, या तो आपको ओवर रिकवर्ड दिखेगा, ओवर एब्जॉर्ब दिखेगा, अंडर रिकवर्ड, अंडर एब्जॉर्ब, ठीक है। तो ये सब वर्ड, ओवर रिकवर्ड मतलब ज्यादा ले लिया, अंडर रिकवर्ड मतलब कम ले लिया, राइट है, उसको कम एक्सपेंस को कम दिखा दिया, राइट है, दैट इज वर्ड अंडर रिकवर्ड या अंडर एब्जॉर्ब। डेप्रिशिएशन में आपको क्या दिखेगा, ओवर चार्ज, ज्यादा डेप्रिशिएशन चार्ज कर दिया, अंडर चार्ज मतलब कम डेप्रिशिएशन ले लिया। तो ये सब सिर्फ जनरल इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है। स्टॉक वैल्यूएशन, स्टॉक मतलब ओपनिंग स्टॉक या क्लोजिंग स्टॉक के लिए आपको मिलेगा अंडर वैल्यूड या ओवर वैल्यूड, ठीक है। तो ये आंसर के टाइम पे ऐसा वर्ड यूज करने, अंडर वैल्यूड मतलब कम लिया है तो अंडर वैल्यूड, और ज्यादा ले लिया तो ओवर वैल्यूड। सो दिस इज द इंपॉर्टेंट वर्ड्स टू बी यूज फ्रीक्वेंटली, सम सॉल्व करोगे तो उसमें आपको फ्रीक्वेंटली यूज होगा। अब देखो सेम ये जो सिंपल रूल है, क्या बोला मैंने, अगर फाइनेंशियल बुक स्टार्टिंग पॉइंट है तो कौन सा देखने का, अदर बुक, अदर बुक विल बी वॉट, कॉस्टिंग। तो कॉस्टिंग बुक के हिसाब से फंडा आपका होना चाहिए, कॉस्टिंग बुक में अगर वो राइज हो रहा है तो प्लस, कॉस्टिंग बुक में अगर प्रॉफिट राइज हो रहा है तो प्लस, और अगर प्रॉफिट कम हो रहा है तो माइनस, सिंपल सा फंडा, ठीक है। तो उसके लिए आई विल गिव यू ऑल वन एग्जांपल, और उस एग्जांपल से हम लोग समझे, राइट। फाइनेंशियल प्रॉफिट है, फिर कॉस्टिंग प्रॉफिट, कॉस्टिंग प्रॉफिट 40,000, और आपको मैं एडिशनल इसमें क्वेश्चन दे देता हूं, इनकम टैक्स प्रोविजन, व्हाट इनकम टैक्स प्रोविजन है, राइट है। फिर आपको नोशनल सैलरी, राइट, फिर इंटरेस्ट रिसीव्ड, इंटरेस्ट रिसीव्ड, and after that I'll give you admin overheads, administration overheads, administration overhead, over absorb, over absorbed in cost account, overhead over absorbed means admin overhead over absorbed in cost account. So this is normal question, right है। अब देखो अगर कभी भी आप solution करोगे, reconciliation statement बना रहे, ये तो normal है, सिर्फ roughly calculation अभी फिलहाल, next lecture से जब भी हम लोग sum करेंगे तो उसमें पूरा देखेंगे, ये सिर्फ example के लिए reconciliation statement है। समझो ये पर्टिकुलर्स हो गया रुपीस एंड रुपीस, तो सबसे पहला क्या करने का, स्टार्टिंग पॉइंट, स्टार्टिंग पॉइंट क्या, अपना फाइनेंशियल प्रॉफिट, दैट इज फाइनेंशियल बुक। कभी भी क्वेश्चन में फाइनेंशियल प्रॉफिट कॉस्टिंग प्रॉफिट दोनों दिया है तो स्टार्टिंग पॉइंट फाइनेंशियल प्रॉफिट रहेगा आपका, और मेन आपको फाइनली क्या लाना पड़ेगा लास्ट में एकदम, इधर क्या होगा आपका एड और लेस, समझो जो भी आइटम्स रहेगा, फिर फाइनली एड लेस करके आपको मिलेगा क्या, आपका मेन कॉस्टिंग प्रॉफिट, कॉस्टिंग बुक का। राइट, तो ये एड लेस अभी करना नहीं है, इधर मैं खाली शॉर्टकट में दिखा रहा हूं सिर्फ समझाने के लिए। अभी देखो बच्चा, फाइनेंशियल प्रॉफिट
स्टार्टिंग पॉइंट है फाइनेंशियल प्रॉफिट. फाइनेंशियल प्रॉफिट मींस फाइनेंशियल बुक्स. हाँ, फाइनेंशियल प्रॉफिट मींस व्हाट? फाइनेंशियल बुक्स, राइट. सो इफ स्टार्टिंग पॉइंट इज फाइनेंशियल बुक, सो व्हाट वी हैव टू सी, वी हैव टू सी अदर बुक, दैट इज व्हाट? कॉस्टिंग बुक. इफ स्टार्टिंग पॉइंट इज फाइनेंशियल प्रॉफिट मींस व्हाट? फाइनेंशियल बुक. देन व्हाट वी हैव टू सी? वी हैव टू सी अदर बुक, दैट इज व्हाट? अदर बुक, कॉस्टिंग बुक. तो कॉस्टिंग बुक के हिसाब से काम करो. अभी कॉस्टिंग बुक में प्रॉफिट इंक्रीज हो रहा है क्या? इंक्रीज होगा तो प्लस. प्रॉफिट डिक्रीज हो रहा है क्या कॉस्टिंग में? तो प्रॉफिट डिक्रीज हुआ तो माइनस. वो फंडा फॉलो करने का. तो चलो आ जाओ. सबसे पहला है इनकम टैक्स प्रोविजन. अब बेटा आप सबको पता है इनकम टैक्स कॉस्टिंग में आता है क्या? इनकम टैक्स कॉस्टिंग का आइटम है? नहीं. दिस इज व्हाट? फाइनेंशियल आइटम. ये कौन सा आइटम है? फाइनेंशियल आइटम है. ये कॉस्टिंग का आइटम नहीं है. तो कॉस्टिंग में आपका प्रॉफिट कम होगा ही नहीं. अभी टैक्स है, टैक्स मतलब एक्सपेंस हो गया ना आपका. तो बेटा आप कॉस्टिंग में दिखाओगे ही नहीं अगर इसको, तो आपका कॉस्टिंग का प्रॉफिट कम होगा क्या? कॉस्टिंग का प्रॉफिट कम होगा नहीं. तो प्रॉफिट कम नहीं होगा मतलब क्या हो जाएगा? एड. प्रॉफिट कम नहीं हुआ मतलब एड. तो उसको एड करने. अब देखो नेक्स्ट क्या है? नोशनल. अभी मैंने पूरा बताया नोशनल के बारे में. नोशनल मतलब कॉस्टिंग रिलेटेड डेटा. नोशनल किसका हो गया? कॉस्ट से रिलेटेड. तो नोशनल सैलरी, नोशनल सैलरी कॉस्टिंग में आएगा. बराबर है. नोशनल सैलरी किधर आएगा बेटा? कॉस्टिंग में आएगा. आएगा कि नहीं आएगा कॉस्टिंग में? यस. तो नोशनल सैलरी आपको कॉस्टिंग में आएगा, मतलब कॉस्टिंग में आप सैलरी एक्सपेंस में दिखाओगे तो कॉस्टिंग का प्रॉफिट क्या होगा? कम हो जाएगा, रिड्यूस होगा. तो रिड्यूस होगा मतलब माइनस, है कि नहीं? जैसे इनकम टैक्स प्रोविजन क्या है? इनकम टैक्स प्रोविजन किसका आइटम है? वो फाइनेंस का आइटम. तो फाइनेंस का प्रॉफिट कम करेगा वो. बट इनकम टैक्स प्रोविजन तो कॉस्टिंग में दिखता ही नहीं है ना. कॉस्टिंग में इसको हम दिखाते ही नहीं है, तो कॉस्टिंग का प्रॉफिट कम होगा ही नहीं. इसलिए कॉस्टिंग का प्रॉफिट कम नहीं होगा तो प्लस कर देंगे, तो बढ़ेगा, तो ज्यादा दिखाएगा एज कंपेयर टू फाइनेंशियल बुक्स. ठीक है. नोशनल सैलरी, नोशनल सैलरी तो फाइनेंस का आइटम है ही नहीं. ये किसका आइटम है? कॉस्टिंग का. तो कॉस्टिंग का प्रॉफिट कम होगा कि नहीं बेटा? अपना नोशनल सैलरी दिखाएगा तो खर्चा है ना बेटा, तो कॉस्टिंग का प्रॉफिट रिड्यूस हो जाएगा. तो कॉस्टिंग का प्रॉफिट रिड्यूस होगा तो माइनस. ओके. अच्छा पहले सब लोग अटेंडेंस डाल दो. एवरीवन पुट योर अटेंडेंस फास्ट नाउ. ओके, नोशनल सैलरी भी हो गया. नाउ द नेक्स्ट वन इज व्हाट? ध्यान से सुनना. इंटरेस्ट रिसीव्ड. क्या बेटा? इंटरेस्ट रिसीव्ड. बेटा अब बताओ इंटरेस्ट रिसीव्ड कौन सा आइटम है? दिस इज व्हाट? फाइनेंशियल आइटम. ये फाइनेंशियल बुक का आइटम है. ठीक है. तो इंटरेस्ट रिसीव हुआ तो फाइनेंशियल बुक का प्रॉफिट बढ़ेगा. अपने को कौन सा बुक देखना है? अदर बुक, कॉस्टिंग बुक. अपने को कॉस्टिंग के हिसाब से काम करना है ना बेटा. इंटरेस्ट रिसीव का कॉस्टिंग में कोई लेना देना ही नहीं है. कॉस्टिंग में रिकॉर्ड ही नहीं होता. इंटरेस्ट रिसीव कॉस्टिंग में रिकॉर्ड होता है क्या? नहीं. तो कॉस्टिंग का प्रॉफिट बढ़ेगा ही नहीं, क्योंकि इंटरेस्ट रिसीव क्या है? आपका इनकम है. इंटरेस्ट रिसीव इनकम है, लेकिन ये इनकम आपका कॉस्टिंग में आएगा ही नहीं. तो कॉस्टिंग में आएगा नहीं तो कॉस्टिंग का प्रॉफिट बढ़ेगा ही नहीं. तो कॉस्टिंग का प्रॉफिट नहीं बढ़ेगा, इसका मतलब क्या? माइनस. इधर प्रॉफिट किसका बढ़ेगा? फाइनेंस का. फाइनेंशियल बुक का प्रॉफिट बढ़ेगा, कॉस्टिंग का प्रॉफिट नहीं बढ़ने वाला. तो कॉस्टिंग का प्रॉफिट तो कम ही दिखाएगा ना एज कंपेयर टू फाइनेंशियल बुक्स, दैट इज वाई माइनस. फिर क्या अपना? अटेंडेंस जिसका बाकी है फटाफट डाल दो फास्ट. नेक्स्ट क्या अपना? एडमिन ओवरहेड्स. व्हाट? एडमिन ओवरहेड ओवर एब्जॉर्ब्ड इन कॉस्ट अकाउंट. व्हाट इज गिवन बेटा? एडमिन ओवरहेड्स ओवर एब्जॉर्ब्ड इन कॉस्ट अकाउंट. अभी एडमिनिस्ट्रेशन ओवरहेड ओवर एब्जॉर्ब्ड इन कॉस्ट अकाउंट, मतलब जो ऑफिस एंड एडमिनिस्ट्रेशन ओवरहेड है ना, वो आपने कॉस्टिंग अकाउंट में ज्यादा ले लिया. अब बेटा मुझे बताओ अपने को अदर बुक कौन सा देखना है? कॉस्टिंग ही देखना है. अब कॉस्टिंग में अगर आप खर्चा, ओवरहेड्स मतलब खर्चा हो गया, खर्चा ज्यादा दिखाएगा तो आपका प्रॉफिट कम हो जाएगा. नॉर्मल सी बात है. अगर ओवर एब्जॉर्ब मतलब ज्यादा दिखा दिया, तो एडमिन ओवरहेड अगर आपने ज्यादा दिखा दिया है, बराबर है, आपने एडमिन ओवरहेड ज्यादा दिखाया है कॉस्टिंग में, तो आपका प्रॉफिट तो रिड्यूस हो गया ना. खर्चा ज्यादा दिखाएगा तो प्रॉफिट कम हो जाएगा, तो इसलिए माइनस. बराबर है, ऐसा करना है. अब देखो कौन सा प्लस हो गया? इनकम टैक्स प्रोविजन. तो इधर लिखने का आईटी प्रोविजन. प्लस में आईटी प्रोविजन हो गया और लेस में तीन आ गया, तो ये तीनों डालने का. नोशनल सैलरी, फिर इंटरेस्ट रिसीव, ये तो ऐसे रफली दिखा रहा हूं मैं खाली. फिर एडमिन,
ऐसा दिखाने का, और जो अमाउंट रहेगा लिख के फाइनली कैलकुलेट करने, बराबर है कि नहीं? तो ये अभी सम हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में करेंगे, उससे रिलेटेड वो टेंशन मत हो, ये सिर्फ एग्जाम्पल के लिए बताया, किसके लिए? ओनली फॉर एग्जाम्पल। हमेशा याद रखना स्टार्टिंग पॉइंट क्या है आपका, फाइनेंशियल प्रॉफिट। स्टार्टिंग पॉइंट क्या लिया आपने, फाइनेंशियल प्रॉफिट। तो आपको अदर बुक देखना है, अदर बुक कौन सा, आपका कॉस्टिंग। तो कॉस्टिंग के हिसाब से चलो, इनकम टैक्स प्रोविजन कॉस्टिंग में आता नहीं है तो प्रॉफिट कम नहीं होगा, प्रॉफिट कम नहीं होगा तो प्लस। नोशनल सैलरी कॉस्टिंग का खर्चा है तो कॉस्टिंग का प्रॉफिट कम हो जाएगा, माइनस। इंटरेस्ट रिसीव कॉस्टिंग में आता नहीं है, कॉस्टिंग का इनकम है नहीं तो कॉस्टिंग का इनकम नहीं है तो कॉस्टिंग का प्रॉफिट बढ़ेगा नहीं, इसलिए माइनस। और एडमिन ओवरहेड कॉस्टिंग में